नमस्कार दोस्तों, मैं हूं किशोर। आप देख रहे हैं KM टेक सीरीज। हाजिर हूं इस वीक में होने वाली टेक अपडेट्स के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की पहली टेक अपडेट। पहली टेक अपडेट में माहिरीन ने स्टीम सेल्स का इस्तेमाल करते हुए रेड्स के अंदर फंक्शनल माउस किडनी बनाने में कामयाब हो गई है। नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर साइकोलॉजिकल साइंस ऑफ जापान की माहिरीन की टीम ने एक न्यू टेक्निक का इस्तेमाल करते हुए बताया है कि ऐसे पेशेंट जो किडनी फेल्यूर के बायस अपनी जिंदगी की बका की जंग लड़ रहे होते हैं, उनके लिए किडनी ट्रांसप्लांटेशन आखिरी उम्मीद होती है। एक अंदाजे के मुताबिक 95,000 लोग यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर किडनी डोनर की वेटिंग लिस्ट में है। माहिरीन पहले ही बॉडी से बाहर हेल्दी ऑर्गन बनाने के ऊपर काम कर रहे हैं और इस प्रोसेस से प्रोमाइजिंग रिजल्ट्स निकल आए। इस प्रोसेस से माहिरीन म्यूटेंट एनिमल से ब्लास्टोसिस्ट लेते हैं और फिर स्टीम सेल्स के साथ नॉर्मल डोनर के अंदर इंजेक्ट करते हैं। और सबसे बड़ी बात कि इसमें सेम स्पीसीज का होना लाजमी नहीं है। और फिर स्टीम सेल्स रिजल्टिंग एनिमल के अंदर मिसिंग ऑर्गन बनाने में मसरूफ हो जाते हैं और एक न्यू ऑर्गन कुछ दिनों के अंदर तैयार हो जाता है। माहिरीन का कहना है कि इस एक्सपेरिमेंट से निकलने वाले फाइंडिंग से पता चलता है कि ब्लास्टोसिस्ट कॉम्प्लीमेंटेशन किडनी जनरेट करने के लिए एक वायबल मेथड है। फ्यूचर में इस अप्रोच से लाइव स्टॉक में ह्यूमन स्टीम सेल ड्राइव्ड ऑर्गन जनरेट किए जा सकते हैं। इस वक्त दुनिया के अंदर डोनर किडनी की शॉर्टेज से लाखों पेशेंट डायलिसिस का सहारा ले रहे हैं। माहिरीन का कहना है कि इस प्रोसेस से होने वाली किडनी बिल्कुल फंक्शनल होगी और इस टेक्निक का इस्तेमाल करते हुए लाखों लोगों की जिंदगियों को बचाया जा सकता है। नेक्स्ट अपडेट में अब टूटे हुए शूज और खिलौने फेंकने की जरूरत नहीं है। छोड़ दीजिए और देखते रहिए कि टूटे हुए हिस्से कैसे जुड़ जाते हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ कैलिफोर्निया की माहिरीन की एक टीम ने एक ऐसा 3D प्रिंटेड रबर मटेरियल बनाया है जो टूटते और पंक्चर होते ही अपने आप को रिपेयर करने की कैपेबिलिटी रखता है। बनाने वाली टीम का कहना है कि फ्यूचर में ये मटेरियल इलेक्ट्रॉनिक्स, सॉफ्ट रोबोटिक्स, टायर्स और शूज की इंडस्ट्रीज में गेम चेंजिंग रोल प्ले करेगा। इस मटेरियल को 3D प्रिंटिंग के प्रोसेस से बनाया जाता है जो फोटो पॉलीमराइजेशन टेक्निक का इस्तेमाल करता है। ये प्रोसेस असल में लिक्विड को डिजायर्ड सॉलिड शेप में कन्वर्ट करने के लिए लाइट का इस्तेमाल करता है। इस मटेरियल को सेल्फ हीलेबल बनाने के लिए डीप लेवल की केमिस्ट्री बॉन्डिंग इस्तेमाल की जाती है। बनाने वाली टीम का कहना है कि फोटो पॉलीमराइजेशन का अमल लाने के लिए कुछ ग्रुप्स के केमिकल इस्तेमाल किए जाते हैं जिसको थियोल्स कहा जाता है। और जब इस ग्रुप के ऊपर ऑक्सीडेशन का अमल होता है तो ये एक न्यू फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है जिसको डिसल्फाइड्स कहा जाता है। और ये वही ग्रुप है जो टूटी हुई चीजों को सेल्फ हीलेबल बनाता है। ये मटेरियल 5 सेकंड में 18 मिलीमीटर एरिया को प्रिंट करने की कैपेबिलिटी रखता है। 40 से 60 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर फेवरेबल होता है सेल्फ हीलिंग के लिए। टीम का कहना है कि टेम्परेचर को कम करने से सेल्फ हीलिंग स्पीड को बढ़ाया और कम किया जा सकता है। इवन रूम टेम्परेचर में भी मटेरियल सेल्फ हीलेबल होता है जबकि स्पीड कम हो जाती है। नेक्स्ट अपडेट में गूगल ने गूगल प्लस सोशल नेटवर्क को 2 अप्रैल को क्लोज करने का ऐलान कर दिया है। सर्च इंजन जायंट का कहना है कि 2 अप्रैल को गूगल प्लस अकाउंट्स और पेज को हमेशा के लिए डिलीट किया जाएगा और गूगल प्लस को क्लोज किया जाएगा, जबकि गूगल फोटोज के ऊपर पड़े हुए फोटोज और वीडियोस पड़ी रहेंगी और इसको डिलीट नहीं किया जाएगा। गूगल ने गूगल प्लस के फोटोज और आर्काइव कंटेंट को डाउनलोड करने का तरीका भी गूगल ब्लॉग के ऊपर बता दिया है। अल्फाबेट और गूगल ने गूगल प्लस को जून 2011 को फेसबुक और ट्विटर को चैलेंज करने के लिए लॉन्च किया था, लेकिन गूगल प्लस ये बाजी जीत नहीं सका और पीछे की तरफ चलता गया। स्टोन टेम्पल कंसल्टिंग स्टडी के मुताबिक 111 मिलियन यूजर्स के अकाउंट एक्टिव पाए गए, जिसमें 7 मिलियन यूजर्स की पोस्ट 60 से कम थी। गूगल का कहना है कि गूगल प्लस को बंद करने का फैसला इसकी कम यूजेज की वजह से किया गया है। नेक्स्ट अपडेट में अब एंड्रॉइड फोन इंतहाई डीप यानी बहरे लोगों और बाकी दुनिया से लाइव कन्वर्सेशन के लिए टूल बन जाएगा। लाइव ट्रांसक्राइब के नाम से एक ऐसी एंड्रॉइड ऐप को डेवलप किया गया है जिसकी मदद से बहरे लोग सामने बोलने वाले बंदे के अल्फाज एंड्रॉइड फोन की स्क्रीन पे देख सकेंगे और जबकि सामने बोलने वाला बंदा टाइप बैक कीबोर्ड की मदद से रेस्पॉन्स को टाइप करके कन्वर्सेशन को ज्वाइन कर सकता है। आज के बाद बहरे लोग सुनने वाली दुनिया से इजीली कम्युनिकेट
कम्युनिकेट कर सकेंगे। याद रहे कि ये ऐप सिर्फ एंड्रॉइड फोन्स के लिए अवेलेबल है। अब हम इस ऐप की मदद से बहरे लोगों से रिमोटली कन्वर्सेशन भी कर सकते हैं, जो इससे पहले नामुमकिन था। ऐप बनाने वालों का कहना है कि इस ऐप में 70 से ज्यादा जबानों और अलग अलग डायलेक्ट्स में बात करने की सहूलियत मौजूद है। यकीनन ये ऐप बहरे लोगों के लिए एक नई दुनिया में जीने के रास्ते हमवार करेगी। बनाने वाली टीम का कहना है कि इस ऐप को प्ले स्टोर के थ्रू ग्रेजुअली बीटा यूजर्स के लिए रोल आउट किया जाएगा। और मजीद कहना है कि अगर प्राइवेसी के हिसाब से देखा जाए तो कन्वर्सेशन स्क्रिप्ट सिर्फ यूजर के डिवाइस पे स्टोर होगी, सर्वर पे इसका कोई लेना देना नहीं है। दोस्तों, ये थी इस वीक में होने वाली टेक अपडेट्स। उम्मीद है कि आप लोगों को आज का एपिसोड पसंद आया होगा। मजीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक बाय बाय, स्टे ट्यून्ड।